Welcome to the world of tulipsmile.com and tinkubhai.com। फ्रेंड, जैसे कि आप जानते ही हैं, मैं मोस्ट प्रॉब्ली आप सबके लिए इंफॉर्मेशनल वीडियो बनाता ही रहता हूं। इस बार जो मैं आपके लिए जो वीडियो बनाने जा रहा हूं, छोटी सी एक वीडियो बना रहा हूं। एक्चुअली हुआ क्या है कि रिसेंटली कई बार क्या आप सब मुझसे या जैसे ज़्यादातर मेरे रिव्यूअर्स हैं या बायर्स हैं, प्रोडक्ट तो बाय करते ही रहते हैं। तो कभी कभार क्या होता है कि जिनके जो 5.1 के जो स्पीकर होते हैं ना, तो वो 2.1 में चलते हैं। अब उसकी बेसिक ट्रबल शूट के लिए मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। ये आपको हेल्प करेगी अगर आपने 5.1 स्पीकर लिया है और आपका 2.1 चल रहा है, यानी 5 चैनल है, 5 चैनल में से सिर्फ 2 चैनल चल रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि वो 5.1 चले, तो उसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं उसकी जानकारी देने की कोशिश करूंगा। तो फिलहाल जैसे कि एक मैं सैंपल रिमोट दिखा रहा हूं मैं आपको। फॉर एग्जांपल, अगर आपने मान लो जेब्रॉनिक्स का लिया है, कोई इंटेक्स का लिया है, या कोई एफएनडी का स्पीकर लिया है, ठीक है। अगर आपने लिया, घर पे चला रहे हैं और 5 में से सिर्फ 2 स्पीकर चलते हैं, तो आप बोलते हैं कि टिंकू भाई इसमें सिर्फ 2 स्पीकर चलाते हैं, आप बताइए क्या किया जाए। तो उसके लिए एक सॉल्यूशन मैं दे रहा हूँ। और एक ही यूजर जिनके लिए एक कॉल भी आई थी, तो उन्हीं के लिए मैं एक छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ। उनका इशू तो मैंने रिजोल्व करा दिया है। ये देखिए, जैसे आप देख रहे हैं ना, ये इंटेक्स का है फिलहाल रिमोट एक। तो ये जस्ट एक इंफॉर्मेशनल वीडियो है फिलहाल। और चाहे जेब्रॉनिक्स ले लो, चाहे इंटेक्स का रिमोट ले लो, चाहे फेंडी का रिमोट ले लो, मैं दिखा देता हूँ। जैसे अब इंटेक्स का है, अब ये देख रहे हैं 2.1 चैनल, 5.1 चैनल। इसका मतलब ये है कि अगर आपका स्पीकर 5.1 है और आपका जो स्पीकर है उसका जो रिमोट कंट्रोल में ये लिखा आ रहा है 2.1 या 5.1 और चल रहा है वो 2.1, तो सिंपली आपको इसी टाइप का जो बटन बना होगा उसको प्रेस करेंगे तो आपके जो स्पीकर हैं पांचों के पांचों चलने लग जाएंगे। बट कनेक्टिविटी प्रॉपर होनी चाहिए। दूसरी बात, इसी तरह एक एफएनडी का भी आता है। एफएनडी की रिमोट में जैसे इसमें तो दिखा है जेब्रॉनिक्स और इंटेक्स में 2.1 5.1 लिखा आता है, बट जो एफएनडी का स्पीकर होता है उसमें लिखा होता है साउंड, SOUND, साउंड करके होता है। तो सिंपली उस पर आप, उसमें 2.1 या 5.1 नहीं लिखा होता, जो ज़्यादातर देखा गया है साउंड लिखा है। सिंपली आप साउंड पे क्लिक करिए बटन पर, और जैसे आप क्लिक करेंगे, जो अगर आपका 2.1 चल रहा है 5.1 में, तो वो सिंपली 5.1 में चलने लग जाएगा। रिसेंटली मैंने एक F3000X सेल किया था अपने रिस्पेक्टिव बायर के लिए, तो उन्होंने परचेज किया था मुझसे, और वो मेरे हमारे व्यूअर भी हैं। तो उनको भी प्रॉब्लम आई थी, तो उन्होंने मुझे बताया था कि टिंकू भाई मेरे को ये दिक्कत आ रही है। मैंने F3000X लिया है, मैंने जैसे ही चलाया कनेक्टिविटी प्रॉपर है, बट वो 5.1 की जगह 2.1 चल रहा है। तो मैं क्या करूँ टिंकू भाई, प्लीज़ हेल्प मी। तो उसने सिंपली ये बोला। तो मैंने बताया कि पहले आप रिमोट की पिक्चर भेजिए। उन्होंने रिमोट की पिक्चर भेजी मुझे। पिक्चर भेजने के बाद मैंने देखा उसमें साउंड का बटन है। पहले बेसिक ट्रबल शूट कराया था फ़ोन पे, तो साउंड का मैंने देखा, तो मैंने सिंपली उनको फ़ोन पे कहा कि आप जो साउंड का बटन आ रहा है राइट कॉर्नर साइड पे, आप सिंपली उस पर क्लिक करिए और आपके 5.1 चलने लग जाएंगे। तो जैसे ही उन्होंने किया, तो उन्होंने मुझे इन्फॉर्म किया कि टिंकू भाई चलने लग गया है, थैंक्स फॉर रिजॉल्व माई इशू। तो मेरा जो पर्पस था वो था सिर्फ उन दर्शकों के लिए, उन व्यूअर्स के लिए जो 5.1 के स्पीकर लेते हैं बट कभी कभार वो 2.1 चलता है। तो ऐसी आपको असुविधा ना हो, ऐसी कोई दिक्कत ना आए, तो पहले से एक छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए डेफिनेटली यूजफुल रहेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट डालिएगा। एटलीस्ट मुझे आइडिया रहेगा जो भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, एटलीस्ट आपके लिए यूजफुल हो पा रही है या नहीं हो पा रही। क्योंकि देखो इतना इजी तो होता नहीं है वीडियोस बनाना या जैसे भी, बट अपनी तरफ से तो कोशिश तो कर रहा हूँ ना कुछ इन्फॉर्मेशनल वीडियो बनाने के लिए आपके लिए। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक बटन में जरूर क्लिक करना। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो चैनल अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। राइट साइड में जो सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा उसको सब्सक्राइब करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का आइकन आता है उसको जरूर प्रेस करिएगा, सो दैट आपको टाइम टू टाइम सारी वीडियोस मिलती रहे। और अपने फ्रेंड सर्कल में बात करो tinkubhai.com के बारे में, जहां प्रोडक्ट रिलेटेड वीडियोस मिलती हैं। अगर किसी ने प्रोडक्ट परचेज करना हो, जो हमारी वेबसाइट है ना tulipsmile.com, TULIPSMILE.com से आप सामान परचेज कर सकते हैं। फिलहाल शिपमेंट नई दिल्ली से होती है, ऑल ओवर इंडिया के लिए कैश ऑन डिलीवरी की सुविधा अवेलेबल है। हो सके तो ये अपना फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर या इंस्टाग्राम, जहां भी हो सके आप वीडियो शेयर करिए। तो मेरा जो पर्पज था फ्रेंड, वो सिर्फ 2.1 5.1 के ऑडियो चैनल के जो आपकी प्रॉब्लम आती है साउंड प्ले की, उसका इशू रिजोल्व करने से रिलेटेड था, वो मेरा पूरा हो चुका है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए डेफिनेटली यूजफुल रही होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, हैव अ नाइस डे, थैंक यू।